डोर क्लोज़र देखिए कैसे लगाते हैं दोस्तों। आज मैं दिखाता हूँ। ये गोदरेज का डोर क्लोज़र है, ये आप देख सकते हैं डोर क्लोज़र है। और ये इसका रिंच है और ये इसका वो है। अब मैं दिखाता हूँ कैसे लगता है। ये इसका नट आता है, स्क्रू आता है, ठीक है। ये देखिए पहले इसमें लगा दीजिए, ये इसमें लगा के स्क्रू से कस दीजिए। स्क्रू से कसने के बाद इसका जो है इसको यहाँ सटाइए, ठीक है। इधर से 6 इंची रखिए करीब, यहाँ से 6 इंची रखने के बाद ऊपर से ये इसका ये नट थोड़ा चपट पे हल्का आना चाहिए, ठीक है। ये नट चपट पे आ गया, इसको दाग दे दीजिए। दाग दे के ड्रिल मशीन से छेदा कर लीजिए। हाँ नीचे से सेकंड बता नीचे नहीं है, ठीक है। वीडियो रिकॉर्डिंग अब ऐसे इसमें ऐसा जगह नहीं दो दोस्तों जो मशीन घुस जाए, मशीन से टाइट कर दें, ऐसा जगह रहता ही नहीं है, छोटा सा जगह रहता है। चलो ना ये फोटो खींची ला ऊपर से टाइट अब अच्छा जला फोटो आप जो है दोस्तों इसको थोड़ा लंबा कर लीजिए, हल्का सा गर्म थोड़ा लंबा कर लीजिए और इसको हटा दीजिए। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद ये करना है, ये देखिए ये मेन पोर्शन है, इसको ऐसे करके सटा देना है और इसके थोड़ा हल्का सा इधर 1 इंची ऐसे रखना है। हो गया, सीधा कर देना। अब जो है इसको टाइट कर देंगे, जो है साबुन लगा के बस आराम से जाके बहुत मोटा था इसको इसका। इसको पहले यहाँ से खुलता है, ये खोल भी सकते हैं। ये गोदरेज में है, अदर कंपनी में है कि नहीं पता नहीं, ध्यान से नहीं है, मेरे हिसाब से होता होगा, ठीक है। इसको पहले टाइट कर लीजिए। इसको टाइट कर लीजिए।
अभी इसको खोले हैं, ये स्क्रू इसका, इसमें आके इसको फिट करके ऊपर से इसको टाइट कर दीजिए। लगाने में कुछ नहीं, आदमी से हो जाएगा दोस्तों, थोड़ा सा आगे लग जाएगा। आगे लगने के बाद लग गया। अब थोड़ा ये हार्ड, अभी थोड़ा ये हार्ड, इसको ये 2 नंबर दिया रहता है, 2 नंबर देखे हुए आप, इसको थोड़ा सा टाइट कर दीजिए। यहाँ पे थोड़ा ये आराम से आ जाएगा। तो छोड़ दिए, देखिए आराम से बैठ गया। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए ये ऑटोमेटिक आराम से बैठ गया, कोई आवाज़ भी नहीं किया, कहीं कोई दिक्कत